अस्सलाम वालेकुम। ये देखिए रेस्टोरेंट स्टाइल मटर पुलाव रेसिपी है, जिसके लिए पानी मैंने चढ़ा दिया था, बॉयल हो रहा था। उसी में पूरे खड़े मसाले और हरी मटर डाल दिया था। फिर चावल जो भिगो के रखे थे उसको डाला था, उबल गया था। पसाने के बाद ये देखिए इस तरह से रख के उसको पहले देख लिया था, 89% चावल मेरा हो चुका था। फिर ये बगल में एक तरफ चूल्हे पे रिफाइंड तेल और प्याज लाल कर रहे थे, डाल देंगे, कलर डाल देंगे। बनने के बाद बहुत अच्छा मेरा मटर पुलाव बना था। किसी भी तरह से कोई अदरक लहसुन का पेस्ट वगैरह कुछ नहीं था, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल। अल्लाह हाफिज़।